एक बात याद रखना यार, कभी जब हार जाने का मन करे ना जिंदगी में, तो एक बार पीछे मुड़ कर देख लेना। बहुत से लोग हैं जो तुमसे उम्मीद लगाए बैठे हैं, तुम्हारी तरह होना और तुम्हारी जिंदगी जीना चाहते हैं। तो जब तुम हारोगे, अकेले नहीं हारोगे, तुम्हारे साथ वो सब हार जाएंगे। ये कैपेसिटर यहाँ से फूटा हुआ है, इसको चेंज करेंगे, इसकी जगह पर दूसरा लगाएंगे। तो यहाँ पर 50% अप डाउन कर सकते हैं, उससे ज़्यादा ऊपर डाउन अप डाउन नहीं कर सकते हैं, नहीं तो कूलर की मोटर जो है वो ख़राब हो सकती है। चलिए इसको चेंज कर लेते हैं।